कि तू लड़की होशियार, मैं लड़का पढ़ाई में थोड़ा नालायक थोड़ा कमजोर हूँ। कि तू लड़की होशियार, मैं लड़का पढ़ाई में नालायक थोड़ा कमजोर हूँ। तू पापा की परी है, मैं अपने बाप का बेटा हरामखोर हूँ। तू अपने पापा की परी है तो मैं अपने बाप का बेटा हरामखोर हूँ। तू है राधा तो मैं भी माखन चोर हूँ। तू है मंदिर की शांति तो मैं हंगामे वाला शोर हूँ। तू है मंदिर की शांति तो मैं हंगामे वाला शोर हूँ। और तू शो के बाद द एंड है तो मैं ऑडियंस का चिल्लाता हुआ वंस मोर हूँ।